ये मोटी अचानक मर जाती है जिससे सारे लोग रोने लगते हैं। तभी ये मोटू बही पास में डली 2 कांच की बोतल लाकर मोटी के कानों के पास से बजाता है, लेकिन मोटी को तो कोई असर नहीं होता। तभी ये बॉक्सर भी बही पास में जाकर एक टंकी लाता है और उस टंकी को भी बजाता है, लेकिन फिर भी मोटी को कुछ नहीं होता। अब ये चुगलू तो एक प्लेट में एक चिकन लेग पीस लाकर मोटी को सुंघाता है, जिससे तो ये बंटा हंसने लगता है। तभी ये लंबू एक बाल्टी पानी लाकर मोटी को मार देता है, जिससे लंबू के साथ जो आगे होता है उससे पहले। अगर आपको भी अपनी माँ के हाथों से बना खाना अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इसका नाम कमेंट में लिख दीजिएगा। तो जब मोटी मर जाती है तो सभी लोग अलग अलग तरीके आजमाते हैं, लेकिन कुछ नहीं होता। लेकिन ये चालाक बंटा तो पैसे की आवाज से ही मोटी को उठा देता है।